इसी तरह की इलेक्ट्रिक टैब्स आजकल आपने इलेक्ट्रिक और सैनिटरी स्टोर्स के ऊपर पड़ी हुई देखी होंगी, लेकिन उन टैब्स के अंदर ये मैनुअली टेम्परेचर सेट करने वाला ऑप्शन नहीं होता। इस टैब के अंदर 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक पानी गर्म करने का ऑप्शन होता है और इसकी जो पावर कंजप्शन है वो 3000 वाट है। उस टैब की निस्बत इस इलेक्ट्रिक टैब की जो पावर है वो भी 3000 वाट ही है, लेकिन जब आप 45 से नीचे टेम्परेचर सेट करेंगे तो इसकी जो पावर है वो भी उसी हिसाब से कम हो जाएगी। मतलब अगर आप इसको 30 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर सेट करते हैं तो इसकी जो पावर कंजम्पशन है वो 3000 वाट नहीं रहेगी, वो टेम्परेचर के हिसाब से नीचे आ जाएगी। तो जिन दोस्तों को इस तरह का कोई मसला है उनके लिए ये जो इलेक्ट्रिक टैब है वो बेस्ट ऑप्शन है। थैंक यू।